हेलो एवरीवन, वेलकम टू अनुजिंदल डॉट इन। आई एम योर फ्रेंड चेतन। सो आज के इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे व्हाट वाज द प्रीवियस ईयर कट ऑफ ऑफ सेवी फेज टू। फेज टू की भी कट ऑफ डिस्कस करेंगे एंड द फाइनल कट ऑफ ऑल्सो वी विल बी डिस्कसिंग इन टूडेज सेशन। ओके, सो जस्ट अ ब्रीफ अबाउट मी बिफोर वी बिगिन द सेशन। सो आई हैव डन माई बैचलर्स इन कॉमर्स फ्रॉम दिल्ली यूनिवर्सिटी, देन आई डिड माई मास्टर्स इन कॉमर्स फ्रॉम डी यू। ओके, then I gave in 2016 I gave CAT, okay, I scored 96.5 percentile in that. Then SSC CGL 2017 I got an All India rank of 60 in the post of assistant audit officer. Okay, so I was appointed as assistant audit officer with controller and auditor general of India, but I left the job for the simple reason that I had a great liking and passion for teaching. So to pursue my passion I left the job and came back here to pursue my passion for teaching. Okay, so let us begin the session. Session ko start karte hain guys. To aaj ke session mein hum kya kya discuss karenge, what all are we going to discuss in today's session? So first of all we will discuss phase 2 weightage of paper 1 and paper 2. So phase 2 mein there are two papers, one is English descriptive and one is your paper on commerce and accountancy, costing, economics, the six subjects, right? Then so we will discuss un dono papers ki kya weightage hai, what is the मिनिमम क्वालिफाइंग क्राइटेरिया। देन वी विल डिस्कस द फेज टू कट ऑफ कैटेगरी वाइज। तो लास्ट ईयर जो कट ऑफ थी उसको हम एनालाइज करेंगे, हम देखेंगे कितनी कट ऑफ गई थी एंड दैट टू कैटेगरी वाइज, फॉर रिजर्व कैटेगरीज एंड फॉर अनरिजर्व कैटेगरीज, राइट। देन वी विल डिस्कस व्हाट आर द फैक्टर्स विच डिटरमाइन द कट ऑफ, ठीक है, कौन से ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिससे कट ऑफ इंक्रीज होती है या डिक्रीज होती है। And then what was the final cutoff in the last year examination, what was the final, the combined cutoff, okay, interview ke marks jod ke what was the final cutoff. So ye sare cheeze hum discuss karenge in today's session. Now starting with sabse pehle baat karenge phase 2 ki cutoff ki for general stream. Dekho yahan pe general stream ka kya matlab hai. So aapko pata hai that SEBI conducts examinations for different streams like IT, legal, general, okay, also for engineering. So different streams ke liye different exams hai, but here our focus is only on the general stream. Okay, so general stream ki baat karun, so the cutoff for unreserved category ki jo cutoff thi wo thi 66 out of 100, theek hai. OBC non creamy layer ki cutoff thi 60. Dekho, the highest cutoff is always for the unreserved category, ye sabko pata hi hai. Okay, then economically weaker section, a new category, okay, iski cutoff thi 57.17, schedule ka, schedule tribe, person with disabilities, okay, benchmark disabilities. So these were the cutoff for different categories in the general stream, right. Ab main isko dekho, how this score, ye 66 ka score kaise arrive hota hai, how does SEBI calculate, iski calculation ko ek bar samajh lete hain, usse aapko kaafi idea milega that how much you need to score in the examination, ठीक है? अब देखो इसकी बात करते हैं। So आपको पता है there are two papers in your phase two. Paper one is English descriptive and paper two is your commerce paper, right? So paper one भी आपका 100 marks का है, paper two भी आपका 100 marks का है, and you need to secure at least 30% marks in paper one and at least 40% marks in paper 2. This is not the cutoff. मतलब इसको नाम हमने cutoff दिया है, but actually this is not cutoff. This is the minimum qualifying criteria. SEBI ने इसको cutoff word use किया है, but cutoff एक separate निकलती है. ये तो minimum marks हैं जो आपको secure करने हैं. अगर आप ये marks secure नहीं कर पाओगे, तो आपको consider ही नहीं किया जाएगा, right? And the aggregate cutoff is 50%. मतलब आपको 100 में से 30 marks चाहिए paper 1 में, 40 marks चाहिए paper 2 में, और 200 में से जो ओवरऑल है, ओके, ओवरऑल जो एग्रीगेट है वो 50% है, ठीक है? मतलब 200 में से ओवरऑल 100 नंबर चाहिए, लेकिन यहाँ पे वेटेज दोनों की सेम नहीं है, यह हमें ध्यान रखना है। पेपर वन की वेटेज कम है, पेपर वन की वेटेज 1/3 है और पेपर टू की वेटेज 2/3 है, ओके? तो वेटेज दोनों की डिफरेंट है। अब देखो लास्ट ईयर क्या कट ऑफ थी अनरिजर्व कैटेगरी की, द कट ऑफ वॉज 66, ओके, 66 आउट ऑफ 100, ठीक है? तो इस 66 में पेपर 1 के मार्क्स भी इंक्लूड हैं और पेपर 2 के मार्क्स भी इंक्लूड हैं। मैं आपको एक बेसिक सा एग्जांपल देता हूं। लेट सपोज आपने पेपर 1 में 75 मार्क्स स्कोर किए थे और पेपर 2 में भी आपने 75 मार्क्स स्कोर किए थे, तो आपका स्कोर कैसे कैलकुलेट होगा, 1/3 ऑफ 75
which is paper 1, and 2/3 of the marks secured in paper 2, which was again 75 in this particular example. So this will be 25 and this will be 50. So iska total yahan pe 75 hi aa raha hai. So agar kisi ne dono papers mein 75-75 score kiya tha, to is particular case mein to uski average the combined score 75 hi aa raha hai. Ab ek dusra example leke isko dekh lete hain. Let us take some different example. Ab let's suppose a particular candidate, okay, let's suppose a particular candidate scored 60 marks in paper 1 and let's suppose he scored 75 marks in paper 2. So 60 ka 1/3 20, 75 ka 2/3 will be 50. So uska score ho jayega 70 out of 100 and that candidate must have cleared the exam last year kyunki cut off kitni thi unreserved category ki 66. Okay, so is tarike se calculation hoti hai 1/3 and 2/3. So basically aapko ye show karta hai ki agar aap paper 1 mein kafi acha score kar paoge, to agar aapka paper 2 thoda kam acha bhi hoga tab bhi aap clear kar loge. Okay, let's suppose if you score 84 marks, okay, let's suppose if you score 84 marks in paper 1, to aapka iska 1/3 kitna ho jayega, the 1/3 will be 28. Okay, and let's suppose you scored only 60 marks in paper 2. Paper 2 mein aapka sirf 60 marks hi aa paye. So as per the formula, iska 2/3 hoga 40. So 28 plus 40 is 68. So aapka score bana hoga 68. Okay, so last year 66 cut off thi. So you would have easily cleared the examination. Okay, isliye paper 1 mein score karna bhi bahut important hai. Okay, agar aap paper 1 mein acha score kar jaoge, to paper 2 agar aapka thoda kharab bhi chale jayega, तब भी आप एग्जाम क्लियर कर जाओगे. ओके, आई होप दिस इज वेरी वेरी क्लियर. अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे फैक्टर्स की. लेट अस डिस्कस सम फैक्टर्स व्हिच अफेक्ट द कट ऑफ. कट ऑफ किन फैक्टर्स से अफेक्ट होती है? ओके, सो दीज आर द फैक्टर्स व्हिच डिटरमाइन द कट ऑफ इन एनी पर्टिकुलर ईयर. ओके, नंबर 1 इज नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स. ठीक है, कितने एप्लीकेंट्स एग्जाम में बैठ रहे हैं उससे डिपेंड करता है हमारी कट ऑफ. ओके, ज्यादा एप्लीकेंट्स बैठते हैं देन देयर इज मोर कंपटीशन ऑब्वियसली. ओके, देन टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज. अब वैकेंसीज ज्यादा है, इफ वैकेंसीज आर मोर देन कट ऑफ विल बी लो. बट अगर वैकेंसीज कम है, इफ वैकेंसीज आर लेस देन कट ऑफ विल बी हाई. जनरली ऐसा ही होता है. ओके, देन डिफिकल्टी लेवल ऑफ द एग्जामिनेशन. अगर डिफिकल्टी लेवल हाई है, इफ डिफिकल्टी लेवल इज हाई देन कट ऑफ विल बी लो. बट इफ डिफिकल्टी लेवल इज लो देन कट ऑफ विल बी हाई. ओके, क्योंकि अगर एग्जाम इजी होगा तो सभी लोग अच्छा स्कोर करेंगे तो कट ऑफ हाई जाएगी. ओके, देन परफॉर्मेंस ऑफ द कैंडिडेट्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर, इसको मैं डिस्कस करना चाहूंगा. देखो परफॉर्मेंस का मतलब क्या है. अब देखो लास्ट ईयर जब एग्जाम हुआ था, दैट वॉज द फर्स्ट टाइम फॉर एवरीबडी बिकॉज सिलेबस चेंज हुआ था. बट दिस टाइम पीपल आर एस्पिरेंट्स आर मोर प्रिपेयर्ड, एस्पिरेंट्स आर बेटर प्रिपेयर्ड, तो उनकी परफॉर्मेंस नेचुरली अच्छी होनी चाहिए. ओके, तो अगर परफॉर्मेंस इंक्रीज होती है, इफ पीपल स्कोर हाई मार्क्स देन कट ऑफ विल बी हाई, और इफ पीपल स्कोर लो मार्क्स देन कट ऑफ विल बी लो. ओके, तो आप देख सकते हो कुछ फैक्टर्स के साथ डायरेक्ट रिलेशन है कट ऑफ का, कुछ फैक्टर्स के साथ इनवर्स रिलेशन है. तो अब देखो दिस ईयर आई एम एक्सपेक्टिंग कि लोगों की प्रिपरेशन अच्छी है, परफॉर्मेंस अच्छी होनी चाहिए. ठीक है, बट सेबी डिफिकल्टी लेवल भी इंक्रीज करेगा ऑब्वियसली, क्योंकि देखो आपका फेज 1 में भी डिफिकल्टी लेवल इस बार थोड़ा ज्यादा था एज कंपेयर टू लास्ट ईयर. तो अगर फेज 1 का डिफिकल्टी लेवल ज्यादा था, तो फेज 2 का भी डिफिकल्टी लेवल इट वुड बी अ बिट अ नॉच हायर. ओके, तो डिफिकल्टी लेवल आपका बढ़ सकता है. ओके, लेकिन परफॉर्मेंस भी साथ में बढ़ रही है, तो दोनों फैक्टर्स ऑपोजिंग डायरेक्शन में काम करेंगे. सो यू कैन एक्सपेक्ट कि कट ऑफ में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं आना चाहिए. मे बी कट ऑफ कैन गो अप टू 70-75 अगर थोड़ी कट ऑफ ऊपर जाती भी है तो, बट आई थिंक ज्यादा ऊपर नहीं जाएगी कट ऑफ. ओके, तो यू कैन एक्सपेक्ट मे बी 70-75 तक कट ऑफ जा सकती है इफ इट गोज अप. ओके, तो टारगेट अपना, बट देखो यहाँ पे समझने वाली बात यह है, कट ऑफ अगर 66 है, इसका मतलब ये नहीं है कि 66 मार्क्स ही लाने हैं, क्योंकि आप अगर अच्छा स्कोर करोगे, लेट सपोज यू स्कोर 80-85, तो अगर आपका इंटरव्यू कम अच्छा भी होगा तब भी आप एग्जाम क्लियर कर जाओगे. बिकॉज 85% वेटेज इज गिवन टू फेज 2 मार्क्स एंड 15% वेटेज इज गिवन टू इंटरव्यू. तो अगर आप फेज 2 में अच्छा स्कोर कर जाओगे, ओके, देन अगर आपका इंटरव्यू, इफ योर इंटरव्यू डज नॉट गो वेरी वेल, देन ऑल्सो यू विल क्लियर द एग्जाम. ओके, सो दैट इज वाई इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू स्कोर गुड मार्क्स
इन योर फेस टू, बोथ पेपर वन एंड पेपर टू. ओके, सो पेपर वन पेपर टू दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, डोंट टेक देम लाइटली. ओके, अब बात करते हैं द फाइनल कट ऑफ. व्हाट वाज द फाइनल कट ऑफ लास्ट ईयर फॉर द जनरल स्ट्रीम? तो जनरल स्ट्रीम के लिए जो फाइनल कट ऑफ थी ना, इट वॉज 69.24 फॉर द अनरिजर्व और द जनरल कैटेगरी. देन फॉर ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर इट वॉज 62.26, फॉर ईडब्ल्यूएस 59.58. ओके, देन एससी 59.58, एसटी, पीडब्ल्यू, बीडी. ओके, तो इस तरीके से आपकी कट ऑफ थी फॉर द फाइनल कट ऑफ फॉर द जनरल स्ट्रीम. अब मैंने आपको बताया दैट 85% वेटेज, ओके, 85% वेटेज इज फॉर फेज टू एंड 15% वेटेज इज गिवन टू, 15% वेटेज इज गिवन टू योर इंटरव्यू मार्क्स. ओके, अब लेट सपोज इसको आप ऐसे समझो, इसको आप कैसे समझो कि लेट सपोज किसी कैंडिडेट के 66 मार्क्स आए थे लास्ट ईयर फेज टू में, मतलब वो बिल्कुल मार्जिन पे पास हुआ था, एकदम मार्जिन पे उसने क्लियर किया था एग्जाम, ठीक है. तो 66 मार्क्स का 85% निकालेंगे, विच विल कम आउट टू बी 56.10. ओके, और 15 मार्क्स जो है वो इंटरव्यू के हैं, तो हमारी जो कट ऑफ है वो है 69.24. फाइनल कट ऑफ कितनी है? 69.24. तो उस कैंडिडेट को जिसने 66 मार्क्स स्कोर किए थे आउट ऑफ 100 इन फेज टू, उस पर्टिकुलर कैंडिडेट को 13.14 मार्क्स स्कोर करने पड़ेंगे इन इंटरव्यू टू गेट सिलेक्टेड इन सेवी. अब आप खुद सोचो 15 में से 13 नंबर लाना कितना मुश्किल होता है. जरूरी नहीं है कि आपका इंटरव्यू अच्छा ही जाए, ओके, इंटरव्यू काफी हद तक हमारी नॉलेज पे डिपेंड तो करता ही है, नॉलेज पे, कॉन्फिडेंस पे, बट इट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन आर लक कि हमारे पैनल में कौन बैठा है सामने, या उन्होंने ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया जो हमने नहीं पढ़ा है और जो हम पढ़ के गए हैं उन्होंने नहीं पूछा. तो काफी लक फैक्टर भी वहां पे वर्क करता है. इसलिए फेज टू में अपनी अच्छी प्रिपरेशन कर लो, सो दैट अगर फेज टू में अच्छे नंबर आ जाएंगे तो आप अपने नंबर से इंटरव्यू के मार्क्स को कंपेंसेट कर पाओगे, राइट? ठीक है, तो ये मैंने आपको एग्जांपल दिया है कि किसी कैंडिडेट ने 66 मार्क्स स्कोर किए थे तो उसको 13 नंबर लाने पड़ेंगे इन द इंटरव्यू. लेट सपोज किसी कैंडिडेट ने अगर 75 मार्क्स स्कोर किए होंगे, ओके, तो 75 का 85% कितना होता है? 63.75. तो उस पर्टिकुलर कैंडिडेट को सिर्फ 6 नंबर लाने थे, सिर्फ 6 नंबर लाने थे टू क्लियर द एग्जाम. ओके, तो इसलिए अगर आप अच्छा स्कोर करोगे, 75-80 स्कोर करोगे, सो यू वुड बी रिक्वायर्ड टू स्कोर लेस देन 5 मार्क्स इन द इंटरव्यू. ओके, इंटरव्यू में फिर आपको कम नंबर भी आ गए तो आपको डरने की बात नहीं होगी. इसलिए कह रहा हूँ फेज टू में बहुत अच्छी प्रिपरेशन करनी है आपको. ओके, तो आई होप दिस इज वेरी वेरी क्लियर. तो गाइज, फाइनल कट ऑफ जो निकलती है इंटरव्यू के साथ, तो देखो इंटरव्यू जो होता है वो आप हिंदी में भी दे सकते हो और वो आप इंग्लिश में भी दे सकते हो. यू हैव द ऑप्शन टू ऑप्ट द लैंग्वेज ऑफ द इंटरव्यू, इधर हिंदी और इंग्लिश. एंड जैसे मैंने आपको बताया 85% वेटेज इज फॉर फेज टू एंड 15% वेटेज इज फॉर योर इंटरव्यू. ओके, सो आई होप गाइज आज के सेशन आपको अच्छा लगा होगा. आई थिंक काफी डिटेल में आई हैव डिस्कस्ड विद ऑल ऑफ यू दैट हाउ यू शुड प्रिपेयर फॉर फेज टू, what could be the expected cut off. okay, 66 thi last year to maybe 70-75 tak bhi ja sakti hai. okay, aap basically yahi assume karo ki cut off high jayegi, uske hisab se hi aap prepare karo. okay, prepare your best. okay, give your 100% in your preparation so that baad mein aapko regret na karna pade. okay, so that's it for the session. I hope you must have liked the session. if you have liked the session then do subscribe to our channel and also hit the bell icon so that you get regular notifications and updates. All the very best friends, take care, goodbye.